معزز خواتین و حضرات، منیر ظریف آپ لوگوں کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہے۔ یقیناً آپ میری فیملی کے ان لوگوں کو نہیں بھلا سکے ہوں گے جن لوگوں نے آپ لوگوں کو ہنسانے کی ذمہ داری اپنے ذمہ لگا رکھی تھی۔ میرے بڑے بھائی، جنہیں دنیا ظریف کے نام سے یاد کرتی ہے، ان کے کیے ہوئے کردار آپ کو آج تک یاد ہوں گے۔ آپ جب بھی خیالوں میں جاتے ہوں گے خود بخود ہنس پڑتے ہوں گے۔ سر مچ سڑ دے تے سر بچ ٹھر دے، ہائے ربا ساڈا وی جنازہ جائے کر دے۔ سر مچ سڑ دے تے سر بچ ٹھر دے، ہائے ربا ساڈا وی جنازہ جائے کر دے۔ او کتے ساڈی لاش نہ گلے، لاش نہ گلے تے ساڈا دیوا نہ جلے، ہائے ربا جی ساڈی اگ نہ بلے۔ او رن والیاں دے پکڑ پروں کھیت سڑیاں دی اگ نہ بلے، ہائے ربا جی ساڈی اگ نہ بلے۔ اور سب میں خوشیاں بانٹنے والا، ایک دن ہم سب کو غموں کی دنیا میں چھوڑ کر اس فانی دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلا گیا، اور اس کے بعد اس کی ڈیوٹی میرے چھوٹے بھائی منور ظریف نے اپنے ذمے لے کر آپ کو خوشیاں بانٹنی شروع کر دی۔ بے کڑے پل دی کڑ پل دی ہووے یا سو سال زندگی گزارو ہس کے، کڑ پل دی ہووے یا سو سال زندگی گزارو ہس کے۔ او جد مر جائیے، ہائے جد مر جائیے، مر جائیے، مر جائیے، او جد مر جائیے بن جائے مثال زندگی گزارو ہس کے۔ کڑ پل دی ہووے یا سو سال زندگی گزارو ہس کے۔ او ہس دے نچ کے بھج ڈگ کے زندگی گزارو ہس کے، او ہس دے نچ کے ڈوب تار کے زندگی گزارو ہس کے۔ کڑی پل دی ہوے یا سو سال زندگی گزارو ہس کے۔ اور یہ سلسلہ اس کی زندگی تک یوں ہی رواں دواں رہا جیسے آج یہ دنیا چل رہی ہے۔ پھر ایک دن ایسا آیا، ہمارے گھر قیامت برپا ہو گئی، ساری دنیا میں کوہرام مچ گیا، ہر زبان پر ایک ہی سوال تھا، قیامت میں کون ہنسائے گا؟ اور واقعی پاکستان فلم انڈسٹری میں مزاح کا یہ خلا آج تک کوئی بھی پر نہ کر سکا۔ آج 17 برس کے بعد وہ دن آ گیا جس کا آپ لوگوں کو انتظار تھا۔ آپ کے عظیم فنکار منور ظریف کا بیٹا خوشیاں لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اگر نادانی میں اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو ان عظیم فنکاروں کے صدقے میں آپ اسے معاف فرمائیں گے اور اس کی حوصلہ افزائی کریں گے، تو حاضر خدمت ہے۔ کرم کری میرے مولا، السلام علیکم۔ Thank you.
तेन पता तू किसे स्कूटर के पीछे चली है। ठहर जा मैं भी आना। मैनू वजना दीता सी तू आ वजिए पागली पुत्रे लो जी पाजी जे दुनिया के सारे पेंटर भी रल के बना ते एहो जी चीज नहीं बना सकते। वाह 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 सुभान अल्लाह की मुंह तेरा जिवें आस्ट्रेलिया की धोती होंगी है। बकवास ना कर तेन नजर नहीं आता अल्लाह हो गया तानू वेख तो बंदा छिलोवे चन्ना हो जाता है। मैं तो फिर 18 साल का वा शराब इस तरह रहो सीधा दो तो तीन हो जाइए। मैं चाहवा ना ते पुलिस नु बुलवा के तेन उन्हें गिरफ्तार करवा दिया। और पुलिस की की लोड़ है एहो जे टेक्निकल मॉडल नु वेख के तो बंदा आप ही गिरफ्तार हो जाता है। शराब ना बबल आप जे पसंद करो ते मेरे वालों हाजिर है प्यार। लाइना बुरी बात है कम इस कम पान तो गाइए पुलिया लाल के लिए। ओ परा मार इंज लगदा जे पहलवाना दा गोडा हुंदा है। हुण किथे मिलोगे थाने क्यों जी काम पे है के नहीं। आहा मेरा वीर आ गया है। आहो आ गया वा पर नौकरी आज भी नहीं लभी। लगदा रब ने मेरे हाथ विच दो लकीरां ही नहीं बनाईयां। जनाब ओ केड़ी केड़ी एक नौकरी दी तो दूजी छोकरी दी ताई ठीक ही फरमांदे सन। ओ की ऐसा कवारे ते कवारे टुर जावांगे अगले जहां जाके दुखड़े सुनावांगे। हाय ते साडी दाल ना गले ते साडा दीवाना बले। ओ काका ए दीवा जरूर बलेगा पावे मन मुसीतो तेल चोरी करके ले आके ना पाना पावे। नाले गल सुन इस दीवे दी रोशनी इंशाल्लाह तआला सारा जग वेखेगा। ए वेख की ਵੱਡੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ। ਪਿਓ ਵਾਲੀ ਆਤਾ ਨਾ ਛੱਡੀ ਜੇ ਪਿਓ ਵਾਲੀ ਆਤਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਮਨੋਜ ਜੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਿਵੇਂ ਲਗਾਂਗਾ। ਕਿਉਂ ਜੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਿਓ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ। ਓ ਯਾਰ ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਤੇ ਕਰ ਲੈਂਦਿਆ ਕਰੋ। ਚਲੋ ਮਾਮਾ ਜੀ ਬੈਠੋ। ਮਾਮਾ ਜੀ ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਕੁਝ ਹੈ ਮਾਮਾ ਜੀ। ਮਾਮਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ? ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਕੁੱਟਾ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਕੁੱਟਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਗਲਾ ਕੁੱਟਾ। ਲਾਹੌਲ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲ ਪੁੱਟਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਜੀ ਤੋਂ ਸੁੱਟਾ ਤੇ ਆਪ ਮੌਜਾਂ ਲੁੱਟਾ। ਆ ਪੁੱਤਰਾ ਤੂੰ ਮੌਜਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੁੱਟੇਗਾ। ਐ ਵੇਖ ਤੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਦੀ ਖਬਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਮਾਮਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਚਾਰਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਟਿਆ। ਓ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ अपनी नौकरी की खबर पढ़। तो मामा जी दफ्तर कितने हुए? ये दफ्तर लाहौर ही है। यदा मालिक मेरा बचपन का यार है। तो फिर तुम मेरे नाल चलो। ओ यार यो ही तो खूबी वो ना झूठ सुनता ना सिफारिश मानता है। वो पक्का पाकिस्तानी है। वो को नौकरी करनी है ना जुबान से सच तन से सलवार कमीज से वास्कर सजा के जा। वो तेन कौमी लिबास ही वेख के नौकरी ते की होरा को तनखा भी वध आएगा। पर मामा जी मैं ते कभी सलवार कमीज पाई नहीं। मैं इन्नी जल्दी सलवार कमीज से वास्कट कितों लेके आवा? यार मैनू ते ऐसा पूछना है जिवें मेरी रेडीमेड की दुकान है जिथों मर्जी लैके आ। भाजी गल सुन ते की है मैं तेरी सलवार कमीज ना पा रहा। पागल ते नहीं हो गया? गुड आइडिया। मैं हुने अपने दो साल को जाना उतो मैं हर किस्म के कपड़े मिल जाएंगे। ਕੁਆਂ ਤੋਂ
थैंक यू आरफ जी, थैंक यू चांदनी बेगम, नाउ टेक अप। ओ मेरा जाने जिगर आया। यार आरफ तेनू नचदा वेख के तो मैनू कुड़िया ही भूल गई ने। गल सुन, बकवास ना कर यार, ही वो ना बन। ए मेरा बेतकल्फ यार हीर है, इन्हें मिस चांदनी। हेलो, चंगी है, ये ठीक ही लेना है। यार आरफ मैनू सलवार कमीज ते वाकट चाहिए। तेनू इस लिबास की जरूरत पै गई। यार जिथे मैं इंटू वास्ते जाना ना, और सेठ साहब नू कौमी लिबास बड़े पसंद है। अच्छा ये तो गल ही कोई नहीं, चला मेरे नाल आओ जी। चलो जी, मेरी भैन योजा नचती है, योजा नचती है कि जो लोग वेखते ने ओनू मेरी भैन नहीं बल्कि शायदा अम्मी नहीं कहते। बहुत गैरतमंद लगे हो बिछड़े आ। बस जी अल्लाह इज्जत की रोटी दे जा रहा जी। तुम कम करने की लोड़ है, उठो उठो कम करो, चलो लेफ्ट राइट। हेलो, इस मुंडे नु किसी गैरतमंद के हवाले करके नक्स भेजो। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, बैठो। थैंक यू। अपनी कोई पसंदीदा गेम दस। क्यों हुआ? जरा किसी दे ना हुआ। आउट, गेट आउट, उख ले बुआ। और कोई है? जी सर, एक आदमी हो रहे, उन्हें भी भेजो। अस्सलाम वालेकुम। सुभान अल्लाह, बिल्कुल पाकिस्तानी। बैठो। शुक्रिया सर। बेटा जी मैं पूछ सकना कि मैं कहते को पूछा मुछा तुसे क्यों रखे? सर ए मर्द की निशानी है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अच्छा बेटा जी तुहानू गेम केड़ी पसंद है? सर मैं इत्थे नौकरी लैण वास्ते आया, अपने शाह दसण वास्ते नहीं आया, मैनू किसी गेम विच कोई दिलचस्पी नहीं। शाबाश शाबाश शाबाश। अच्छा इस तों इलावा तुहानू कोई गाना वाना सुनन दा शौक होवे? सर इत्थे नवाबां ते वडेरियां दे शौक ने, असीं किवें पूरे कर सकदे आ? काके में गैटस हैंगे। सर मैं बीकॉम किया, तुसी मेरे को अकाउंट के बारे में सवालात करो ना, तो मेरा टाइम खराब होए ना, मैं तुहाडा वक्त जाया करा। सर मैं अपने बुजुर्गों को यही सीखा है कि जिहड़ा बंदा अपनी राह छड़ के किसी होर के पिछे लग जाए और अपनी मंजिल तक नहीं पहुँच सकता। साडे ते मजहब विच भी यही कहा गया है कि बेख्याली की नमाज कबूल नहीं होंगी। तो सर मैं तो एक टाइम विच एको ही काम करन दा आदी हाँ। जे पाकिस्तान के सारे बच्चे तेरे वर्गे हो जाण ते पाकिस्तान अजीम तो अजीम तर हो सकता है। बेटा जी आज तो तू मेरे दफ्तर विच मुलाजम बन के नहीं पुत्र बन के काम करेगा। शुक्रिया सर, बहुत बहुत मेहरबानी, खुदा हाफिज। आशा पुत्र, अगर तेरे भरा हीरे नु नौकरी मिल गई ते मैनू की खवाएंगे? मामा जी ये चाह दे पियो, हर वेले खान दे प्यारा दा तानू, दुनिया ते होर भी बड़े काम ने। पुत्र इस उम्र च चाह पीन वाला काम रह जाता है, और तो कोई काम होता ही नहीं। पुत्र इस चाह दे विच दूध लिफाफे दा जी मेरा मतलब है, जदों दा तू लिफाफे च आना शुरू होया है चाह दा स्वाद नहीं आता। अल्लाह जन्नत नसीब करे तेरी मां नूं ते मेरी भैन नूं, चाह बनांदे सी दूध अपना घर दा हुंदा सी ते चाह दा कुछ स्वाद ही होर हुंदा सी। दिल करता सी कि सने प्याले पी जावा, पर पुत्र प्याले वाला काम ठीक नहीं, कप ही ठीक है। बेटा जी एक केला ले लवा? तुसी सारे ही ले लो। नहीं पुत्र सारे नहीं, इको ही ठीक है। या अल्लाह Thank you.
बड़ा रुस के बह गया, तेरी बांदरी नस गई है। वीरा की गल, नौकरी नहीं मिली? रुस गया डब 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 डब। अब मान जा मान जा, तेन होर बांदरी ले जाएंगे। मैं पूछना कन मैं उदो छड़ांगा जदों तू मैनू ए दसेंगा पहली तनखा ते मैनू की लैके देंगा। मामा जी तुसी फिक्र ना करो, मैं तुहानू बड़ी खूबसूरत जी मामी लैके देंगा। खुश किया लास्टिक दी। अरे बेवकूफ, मैं तेरे को उम्मीद सी। मेरी गल सुन, तेरा मालिक ते मेरा यार बड़ा अजीम आदमी है, ओदे इतमाद नू ठेस ना पहुंचाई यार। ओदा पुत्र कोई नहीं है, इको एक धी है जिदा नाम है लैला। रब दा वास्ते मैनू कल्या छड़ के ना जाई। जे तू मैनू इस हालत विच कल्या छड़ गया ते मैं लोकां लई तमाशा बन जावांगी। तू ते चंगा भला जानना है ना कि मेरे पेट च तेरा बच्चा है। जो लोगों ने मेरे को पूछा कि इस बच्चे का बाप कौन है, तो मैं दुनिया को की जवाब देवांगी? तेन मेरे पेट च पलन वाले बच्चे का वास्ता है, मैं कल्या छड़ के ना जाए। नहीं तो मैं जिंदी जाने मर जावांगी, जिंदी जाने मर जावांगी, जिंदी जाने मर जावांगी। हाय मैं मर गई, की हो गया, असि तबाह हो गए, मैं मर गई। हाय लोगों, असि मर गए जे, साडा बेड़ा गर्क हो गया, साडा खाना खराब हो गया। मेरे भी मेरा भरा, भाई जान। ओए पुठे सीधे बो देवा के शहरी बाबू लंग दातिक पंकिम। भाईन भाईन जी है तुसी इथे चीर कटन रहे, ओथे साडी तीने साडे सिर च खे पा दित्ती है। ओए शिकायतो बेगम, इक ते मैं तेरे कोलो तंग आ गया, उधर स्वाह पै गई, उधर खे पै गई। ओए हाजी है भाई जान, मेरी गल सुनो, साडी ती किसे दे बच्चे दी मां बनण वाली है। नहीं रोक सकने ते जाके रोक ले। ओ जिने साडी इज्जत नु हाथ पाया, मैं ओदे हथां दे टोटे कर देंगा। मैं ओनू जिंदा नहीं छड़ूंगा, ओ मैं ओनू कितना ली बंदूक दी गोली मार देंगा। किथे ओ कमीना जरा साड़ी बेटी की जिंदगी जहर खोल रहा सी। कौन कमीना डैडी? ओ जिन्हू तो अपने प्यार दुख सुना रही थे। ओ डैडी हुन मैनू यकीन है, मैं अपने ड्रामे जरूर क्लैप लवांगी। ड्रामा? ड्रामा जी फुफो जान, ड्रामा की मतलब? मैं अपने ड्रामे दे मकान में याद कर रही सा। लख लानत है मेरे ते नहीं तेरी फूफी ते, जिदियां सारियां आदतां मेरे प्यो ते नहीं अपनी मां ते गई ने। बाकी गल दरअसल ये कि बेटा जी के मन तेरे नाच गाने वाला काम पसंद नहीं। डैडी अच्छे लोग अपने कौम के बच्चों वास्ते सिर नजराने कर देंगे ने, नाल ये सब कुछ मैं अपने लिए तो नहीं कर रही, बल्कि उन्हें मजदूर बच्चों लिए कर रही हूँ जिन्हें लिए कोई भी कुछ नहीं करता। हाँ याद आया, आज मेरा शो है, तुसी दोवां ने जरूर आना है, ठीक है? ये तेरा शौक है, मेरा नहीं, मैं गोली मार देंगा। Thank you.
हीरा तू कदों है जी? पूरे 8 बजे। कमाल, मैं इस दफ्तर च काम करदे 20 साल हो गए, पर मैं 9 बजे तो पहला आज तक नहीं आया। तैनू एडी छेती आन दी की परेशानी सी भाई? सर, कल मैनू सेठ साहब ने अनवर नजीर ब्रदर्स दी फाइल मुकम्मल करने वास्ते दी सी, मैं वो मुकम्मल कर रहा हूं। ऐ फाइल 8 बजे तो बाद मुकम्मल नहीं सी हो सकती? हमारे हजरत कायदे आजम का फरमान है के आज का काम कल पर मत छोड़ो। बेटा जी, मैं अर्ज कीता है, आज दा काम करो कल, ते कल दा करो परसों। जिंदगी एक दो पल नहीं बल्लो जी, इथे जीना पैंदा है परसों। सर, जेड़े लोग अपना काम वक्त ते नहीं करदे, मंजिल वाला कोला दूर हो जांदी है। जिद्दा सिंदा सबूत तुसी हो, 20 साल तो इथे नौकर दे नौकर ही हो। शाबाश बेटा जी, शाबाश। अगर सारी कौम कायदे आजम दे फरमान ते चले तो फिर सारी कौम नु कोई मुश्किल पेश नहीं आ सकती। वाह माशाल्लाह, दुर खल्ला चमचे। बेटा जी, ये फाइल लाके मेरे कमरे जाओ। बेवकूफ। हेलो, मैं शेख अब्दुल रशीद बोल रहे हैं। जरा माल कस्टम से आना सी, आ गया? अच्छा, क्लियर हो गया? अच्छा, थैंक यू जी। वेरी गुड, बहुत अच्छा। सर, मैं इस फाइल के बारे में थोड़े नाल कुछ अर्ज करना चाहना वा। अर्ज करना चाहते हो करो। सर, इस फाइल विच अनवर नजीर ब्रदर्स ने अपने माल दे जेड़े रेट वसूल किए ने। अच्छा, और मेरी मालूमात के मुताबिक मार्केट के रेट को 4 गुना ज्यादा ने। तो जे अगर हिसाब लाया जाए तो सर, साड़ी फर्म तो लॉस भी जा रही है। लॉस ही जा रहे? अच्छा, फिर ये हल हो सकता? सर, तुसी अनवर नजीर ब्रदर्स नाल गल करो,
ते उना कोलो पुछो कि वो साडे कोलो मार्केट तो चार गुना ज्यादा रेट क्यों वसूल कर रहे ने। इदा मतलब है वे कि जिस तरह पाकिस्तान दे हर महकमे च रिश्वत खाण लिए कालियां पैदा मौजूद ने, उस तरह साडे महकमे भी कोई बो बकरा है जिदा सानू पता करना चाहिए। चांदनी तेरी नवी फिल्म ने बड़ा बिजनेस किया है, बहुत कामयाब हुई है। पर मैं इस कामयाबी तो सेटिस्फाइड नहीं हूं। क्यों? बस हर वेले कैमरा एक्शन कटेड को मैं झूठे मुकालमे बोल बोल के तंग आ गई हूं। मैं अपनी असल जिंदगी का आगाज करना चाहनी हूं। अच्छा, तो फिर बुलावा मौलवी इनू जल्दी जल्दी खत्म कर लो तो चलिए। एडी जल्दी है की है? आज मेरा हीरे नु मिलन ते बड़ा ही दिल पिया करता है। फिर चलो। चलो। कमे कम पान तो खाइए, पुनिया लाल कीजिए, रोमांस का और मजा आएगा। मैं क्या ए मेरा सब कुछ ले लवो, ए मेनू दे दवो। बकवास ना करो, साल बाद वापस ले लेना। तेनू अल्लाह ने सही तेरी औकात च रखा, पर मर। आओ जी, कम से कम पान तो खाते जाइए। यार आ रहे तू? ओ मैं क्या सलवार कमीज ते बास्केट की दिती है, वो मिलने ही गया। हुन मिल लेने आ। तुसी मिलो। ओए ओ सुनाओ, नौकरी मिल गई? वालों में बारक हो, मैंने बड़ी चंगी नौकरी मिली है। ओ मैं क्या नौकरी मिल गई, सारे भूल गए। ते जो छोकरी मिल गई ते फिर की बनेगा? अब तैनू दे देंगा। अच्छा, ते फिर मेरा की बनेगा? अब तैनू मैं रख लांगा। बकवास कर। ओ यार, तैनू मैं किवें भूल सकना वा। गल सुन, जी नू अपनी फिल्म दी हीरोइन दे नाल नाल अपनी जिंदगी दी हीरोइन बनान दा प्रोग्राम नहीं बना लिया? उदो पता लगे जदो बच्चा मेरिया लत्ता नू पै रिया होवे। बेशर्म। ओए शर्म वाली केड़ी गल है, असीं जदे इहो जिहा काम करांगे तैनू दस के करांगे। मैं जिहड़ी गल करन वास्ते आ, गौर नाल सुन। यार तुहाडे ते चाल। ओ नहीं यार, गल सुन, असीं बहुत जल्दी चा देखे ना, तेरी नौकरी ते चांदनी ते मेरी फिल्म दी सुपरहिट होण दी खुशी च असीं पिकनिक पार्टी मनाना चाहुंदे आ, ते उस पार्टी च तू वी साडे नाल जाएगा। नामुमकिन, मैंने तो दफ्तर छुट्टी नहीं मिलनी। असि अपनी शूटिंग कैंसिल करानी होवे ना ते लखां बहाने ला देने आ, तू साडे लई एक बहाना नहीं ला सकदा। ओ तुसी एक्टर लोग हो, तुहाडे बहाने चल सकदे ने, मैं केड़ा बहाना लावांगा। ओ कह दे मेरी मां बीमार है। यार पर मेरी ते मां ही मर गई है। ओ मैं केड़ी जिंदा करन दिया, बीमार ही करन दिया ना। ना बाबा ना, मैं सेठ साहब दे अगे झूठ नहीं बोल सकदा। तुहाडी खातर असि आप झूठ बोलांगे भाजी। ओ किवें? आज सुबह तुम्हारे सेठ को फोन करूंगा कि हीरे की माँ बहुत बीमार है, उसे फौरन घर भेज दिया जाए, और आप फोन सुनते ही पिकनिक पॉइंट पर पहुंच जाएंगे। ओके ओके, बाय बाय बाय। सुबह पिकनिक पॉइंट। ओके ओके। जी हाँ, ठीक है, ओके। हीरे नु अंदर भेजो। यस सर। देखो बेटे, मैं एक जरूरी काम से बाहर जा रहा हूं, आज दे जिन्हें भी फोन ने तू अटेंड करने ने। ओके सर। ओके ओके, लाइन क्लियर सर। हेलो जी। ओ हो हो हो, अच्छा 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 अच्छा, ओ हो हो, चलो चलो ठीक है। देखो बेटे, तू छेती नाल घर पहुंच, तेरी मां दी हालत सख्त खराब है। जी जी, पर टेलीफोन पर सारे काम तो मां दी खिदमत बहुत जरूरी है, चल जा। थैंक यू सर। ये अचानक बीमारी दी वबाई फैल गई है। गल भी ठीक है, मौसम कच्चा पका है, मुंह खोल के हंसना भी नहीं चाहिए। ला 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 ला।
यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, नाल नसीबा मिले यार दोस्तों। यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, नाल नसीबा मिले यार दोस्तों। यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। हाँ, प्यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। प्यार की खातिर मेरे रब ने दुनिया ये बनाई। प्यार होता कभी न चलती सजनो ये खुदाई, प्यार होता कभी न चलती सजनो ये खुदाई। दिल विच जिदे वस जावे प्यार, दिल विच जिदे वस जावे करार दोस्तों। प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। हाँ, प्यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। नहीं डरते जो करते हैं प्यार जहां में, किसी से वो नहीं डरते। प्यार हकीकत वो है जिसको सब हंसी है करते, प्यार हकीकत वो है जिसको सब हंसी है करते। ओ बुनिया पे हर दम हंसा, हर दम हंसा। नित बन जावे नित बन जावे जग दा तमाशा, नित बन जावे जग दा तमाशा। प्यार जिंदगी का होता है सिंगार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। हाँ, प्यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। प्यार बिना जीना है बेकार दोस्तों, प्यार करो प्यार करो प्यार दोस्तों। झूठे को लो सख्त नफरत है। पर सर, मैं तो अपना केड़ा झूठ बोले। ओए, इस तो बड़ा झूठ और की हो सकता है। मैं तनु छुट्टी दिया तेरी मां दी बीमारी वास्ते, ते तू उठे आवारा मुंडे नाल डांस करे दसो कड़ी मां दी खिदमत कर रहे है। सर डांस ते मैं नहीं सर, तुहानू जरूर कोई गलत फहमी हुई है। मैनू गलत फहमी हुई है? उठे कुड़ियां दी पावा च पावा पा के माइकल जैक्सन बन के झटके तू नहीं तो और कौन ला रहा सी? कौन सी हो
मैं तेनू चाबी दी या कुतारियां कितिया? मैं समझ गया सर, तुहानू भी गलत फहमी हुई है। सच तुसी भी कह रहे पर झूठ मैं भी नहीं बोलिया। की मतलब? सर मेरा मतलब है कि वो मेरा जुड़वा भरा हीरो है। क्यों? ओदी शक्ल ते मेरे नाल मिलदी है पर आता नहीं मिलदी। किस तरह? सर उन्हें मेरे खानदान का जीना हराम किया है। आओ तौं सर, उम्र विच तो मेरे को 5 मिनट छोटा है पर कम टकदा नहीं करता। गान बजान ते हंगामे करन दे सवान कोई कम ही नहीं आंदा। अच्छा, जे अगर तुसी गौर नाल वेख्या होए ते ओदे नाल अरब लोहार भी होवेगा। हां, अरब लोहार भी सी ते जीरा तरखान भी सी। ओथे सारे रल के मंजी पीड़ी ठोक रहे सन। टक दिन दिन टिंग टंग टंग। सर जे तुसी होर गौर नाल वेख्या होए ते ओ क्लीन शेव। सर एदे विच तुहाडा कोई कसूर नहीं। ओदी वजह तो मैनू भी बड़ा बेइज्जत होना पैंदा। खुदा रो लैंदा होए ते पैसे मैनू देने पैंदे ने। पर एक गल है। ओ केड़ी गल है? ओ गाउन दा कमाल है। सर मैं ते दिन रात दुआवां मंगदा कि ओनू किते नौकरी मिल जावे, पर ओ किते नौकरी भी नहीं करदा। ओ क्यों? ओ कहंदा है मैं फनकार आ ते फनकार किसी दा गुलाम नहीं होंदा। कहंदा तो ठीक ही है, वाकई फनकार कभी किसी दा गुलाम नहीं होंदा। मेरी जड़ी बेटी है ना लैला, ओनू भी हुई बीमारी है। मेरे लक मना करन दे बावजूद भी ओ कॉलेज दे हर फंक्शन च हिस्सा लैंदी हूं। ले फिर तेरी शराफत नु मदे नजर रखते हैं, जे तू चाहे ते मैं तेरी ये परेशानी दूर कर सकना। जे अगर तुसी मेरी ये परेशानी दूर कर दियो ते मैं तोड़ा सारा जिंदगी पर नहीं भुलांगा। ठीक है, कल उनू मेरी कोठी च भेज दे। ओ मरवाई दित्ता यार फा पार साहब, ਪਰੇ ਨਾਨੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਪਰੇ ਨਾਨੇ ਤੁਹਾਡੇ। ਜੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਮੈਕਲ ਜੈਕਸਨ ਲੱਗਦੇ ਹੋ। ਫਿਲਮਾਂ ਤੇ ਐਸਾ ਨੱਚਦੇ ਹੋ, ਐਸਾ ਨੱਚਦੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਚਾਬੀ ਵਾਲਾ ਬਾਵਾ ਹੁੰਦਾ। ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰੋ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਆਰਫ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾਓ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਗੰਨੇ ਤੋਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਕੇ ਗਾਇਆ ਸੀ। ਗੰਨੇ ਤੋਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋ ਕੇ? ਆਹੋ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ? ਗੱਲ ਸੁਣ ਗੋਰੀਏ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ, ਸੁਣ ਫਿਰ। ਆਹੋ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਗੋਰੀਏ, ਗੰਨੇ ਦੀ ਇਹ ਬੋਰੀਏ, ਗੱਲ ਸੁਣ ਗੋਰੀਏ। ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਸ਼ਿਕ ਜੇ ਕਰ ਦਿਲ ਲਾਦਾ ਤੋੜੀਏ ਤੋੜੀਏ ਤੋੜੀਏ। ਬਰਵਾਤਾ ਯਾਰ, ਉਹ ਕੀ ਗੱਲ? ਖੈਰ ਤੇ ਹੈ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਝੂਠ ਬੋਲ ਕੇ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਨੂੰ? ਸ਼ੇਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਵੇਖ ਲਿੱਤਾ ਹੈ। ਤੇ ਫਿਰ? ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਝੂਠ ਚ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਝੂਠ ਹੋਰ ਬੋਲਣਾ ਪਿਆ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਿਕਨਿਕ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਜੁੜਵਾ ਭਰਾ ਹੀਰੋ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਹੱਸ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੀਰੇ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਤਾਂ ਸਮਝੋ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿ ਬੈਠਿਆ ਵਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਬਿਲਕੁਲ ਫਾਰਗ ਹੈ, ਵਿਹਲਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੀ ਕੋਠੀ ਭੇਜ। ਹੁਣ ਤੂੰ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਲੈ ਆਪਣਾ ਭਰਾ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਵਾਂ? ਮੇਰਾ ਤੇ ਪਿਓ ਵੀ ਮਰ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ। ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਤੇ ਖਰਚਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ। ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਤੂੰ, ਗੱਲ ਸੁਣ। ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ ਡਬਲ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ? ਆਹੋ, ਤੂੰ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਡਬਲ ਰੋਲ ਕਰ। ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਬੈਠਿਆ ਕਿ ਉਹ ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਵ ਹੈ। ਕਲੀਨ ਸ਼ੇਵ? ਤੂੰ ਮੁੱਛਾਂ ਬਣਾ ਦੇ। ਜਦੋਂ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ? ਪੈਂਠਲ ਨਾਲ ਮੁੱਛਾਂ ਬਣਾਵਾਂ? ਗੱਲ ਤੇ ਸਹੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਦੀਕ ਜੀ, ਯਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੇਰੇ ਹੀਰੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਸੱਤ ਜੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇ। ਆ ਸੁਜੀਲ ਬਾਨ, ਯਸ ਆ ਜੀ, ਮੁੱਛਾਂ ਦਾ ਡੱਬਾ ਫੜਾ ਹੈ। ਹਲੋ ਜੀ, ਲੈ ਵੀ ਹੀਰੇ ਯਾਰ, ਤੇਰਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਵੀ ਹੱਲ ਹੋ। ਜੇ ਦਫ਼ਤਰ ਜਾਓ ਤੇ ਮੁੱਛਾਂ, ਤੇ ਜੇ ਘਰ ਆਓ ਤੇ ਮੁੱਛਾਂ। ਜੇ ਵੀ ਕੈਸਾ ਆਈਡੀਆ! ਓ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। मिस्त्री का पुत्र क्या करी जा रहे? मेरे मुंह तक कार्टून का प्रोग्राम चल रहा है, अभी ऐसे जा रहे? पैसे तो चार लगे ने, पर मुंह चंगा बन गया। कौन है तू? माय नेम इज हीरो। हीरो? हे मिस्त्री ढींगा पींगा, जाओ जाके सेठ साहब नु कहो कि ओना नु हीरो साहब मिलन आए ने। मगर सेठ साहब ने तो कोई फिल्म नहीं शुरू की थी। गल सुनो हीरो साहब, मैं तेनु सेठ नहीं लगदा। जे सेठ एहो जे होंदे ने ते दुर फिरे मुंह सेठा दा। सेठ के हो जे होंदे ने? कम से कम मेरे वर्गे। अच्छा हीरो सेठ साहब, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਖਲੋਵੋ, ਮੈਂ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਭੇਜਦਾ। ਹਲੇ ਫੜੋ, ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਤੱਕ ਗੱਡੀ ਸਾਫ਼ ਕਰੋ।
पागल दा पुत्र मैं तो सेठ नू बुलाया सी सेठ नी कित्थों आ गई है तैनू पीरो कहंदे ने तैनू अंजमन कहंदे ने मैनू फुफी कहंदे ने अच्छा फुफी का ते चवानी वाली काफी ज्यादा लगनी है की मतलब तेरा तैनू सेठ ने अंदर बुलाया आ मेरे नाल चल अग लग फमीरिए मैनू माफ कर दियो मैनू नहीं सी पता तुसी भी सेठ होंदे हो तुसी भी पिछो जाजी होंदे हो नहीं दसो ए चपाकू मैं मिस्त्री हां जी नहीं मैं डिंगा पिंगा हां जी नहीं मेरा मुंह बहुत महंगा बनया है जी नहीं नहीं तो फिर हां हां क्यों आया 8 रुपए वाले समोसे तुसी वेख जरे मेरा मतलब मैनू माफ कर दियो क्यों इसलिए कि मेरे प्राण मेरी इस गुस्ताखी के बारे में पता लग गया तो मैंने तोप की गोली मार देगा किस तरह ढाक ना कर पहला मैं जो कुछ किया अपनी आदत के मुताबिक किया नोदे हुक्म के मुताबिक तुहानू सलाम अर्ज करना वा वालेकुम अस्सलाम थैंक यू सेठ साहब मैं तुहाडे हुक्म के मुताबिक हाजिर हो गया मेरे लायक कोई खिदमत फिर कुछ की थी मैं सुनया तू बड़ा अच्छा गाना जी सेठ साहब वो है ना तानस है वो तो मेरी फूफी का पुत्र है बीजी पावरा वो तो मेरे न गुल्ली डंडा खेलता रहा काफी बार उन्हें मेरी गुल्ली गवा दी तैयार हो फिर उन्होंने तो गाला मैं सिखाया उन्होंने तो चिमटा फड़न का बल भी मैं दसिया अच्छा तेरे पास ला ले आई बहुत अच्छा वेरी गुड है गल तो ठीक है बेटा ले ला ले ला जी पापा बेटा इन्होंने मिलो मिस्टर हीरो इधर दूजा भरा हीरा मेरे दफ्तर जी काउंटर टेक हेलो हाय डैडी इंज लगता है जिन्हें इन्होंने मैं पहले भी किधरे देखा है ये बहुत अच्छे गायक ने बेटा जी तो हूं तो गाने की तालीम देंगे पर सेठ साहब अपना समान कितने वे क्या समान तुम तबला वाजा ते कुंगरू डैडी जो तू सानू समझ रहे ना असी ओ नहीं बेटा जी नु काले पियानो ना तारफ करो जी आओ खुश है की ये भाई जान अल्लाह दी अमान होती है मर्दान जिंदगी आ तूफान तू खाले पान मैं चलिया नान ओहो बैठो थैंक यू बस इस तो पहले तुसी किसी को गाना सीखिया या जी नहीं मैं शौकिया गानी हाँ क्या भी पियानो जरा मेरी तनहाइया का साथी है ये जदों कभी उदास होनी हाँ ये सुरा में छेड़नी हाँ तो मेरी उदासी दूर हो जाती है हूं मैं छेड़ांगा जी Thank you.
सितारों से नहीं छेड़ के मेरे तो जादू ही कर दिता है। सुभान अल्लाह, तुहाडी आवाज दे जादू ने मैंने अपने आप तो बेगाना कर दिता है जी। दोवे जी आशा पुत्र जी, उस बेईमान दे बगैर जी नहीं लगता। एक किस किस्म दी नौकरी है, सवेरे जांदा है अद्धी रात नूं वापस आंदा है। बस मामा जी आन वाला ही है। माशाल्लाह आ गया, कितनी उम्र है मेरे बच्चे? सलाम अलैकुम मामा जी। वालेकुम सलाम।
वो चलिया किथे बड़ा नक ते रुमाल रखिया ही मेरे को बो आंदी है तुसी मेरे मामा जी हो गटर नहीं की बकवास है इस तरह नक मुबारक तो रुमाल से लाओ ना ना नक तो रुमाल ला अल्लाह ओए ना ओ तेरा बेड़ा तर जाए और तू की अपने मुंह नु फिटे मुंह बना लिया और मुछा किथे ने तेरियां ए की कीता हीरा वे मुछा क्यों लवाईयां नी कुछ ना पूछ बाजी ओ हालत दे बच्चे ने एक झूठ बोल के मनो 100 झूठ बोलने ते मजबूर कर देता है की मतलब मामा जी आरफ एक दिन मेरी मरी हुई माँ की बीमारी का बहाना ला के मैंने अपने नाल पिकनिक ते ले गया ते उत्थे सेठ साहब ने सानू वेख लिया ओ सेठ की होया वीरा थोड़ा की है दूजे दिन जदों मैं दफ्तर गया ते सेठ साहब मेरे नाल बड़े नाराज सन और मेरे ते बरसना शुरू हो गए ते मैनू अपनी नौकरी बचाण ते एक झूठ नू छुपाण वास्ते दूजा झूठ बोलना पिया क्यों मैं नहीं मेरा जुड़वा भरा सी यार तू झूठ बोल के चंगा नहीं किया जे मैं इंज ना करता ते मेरी बाजी ते दाज नहीं सी बनना ते नाले मेरी नौकरी भी नहीं सी रहनी ओ हुन दफ्तर किस तरह जाएगा उतरा समझ ले तेरी नौकरी बिल्कुल गई किथे गई मामा जी तुसी फिकर ना करो मेरी नौकरी मेरी जेब विच भई हीरे अमान नाल तेरा भरा बड़े ही शरारती असी ते तेरी शराफत को मद्देनजर रख गए हां तेरे भरा नु लैला नु गाने दी तालीम दुआना से राख लिया है भाई गांदा बड़ा अच्छा जी शुक्रिया सेठ साहब हां याद आया सुना तेरी मां दा की हाल है मां हां मां जी आज बिल्कुल ठीक ने बिल्कुल ठीक है ना हां जी चलो शुक्र है मैं तेरी उस अजीम मां नु मिलन जरूर आवांगा जी मां हां मां वीरा की होया तन्नू हाय हाय रात ना वे पागला वांगू रोई क्यों जाना है की गल है बड़ा बेवसा पैर हुंदा है एदी बकरी मर गई है मेनू तो दसदा नहीं पिया मामा जी तुसी ही पूछो ओए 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 रोया कुछ नहीं हुंदा बतिया मनु ए दस तेनू होया की है मेरे हुंदियां मामा जी तुहाडा यार ते मेरा मालिक बंदा ते अजीब है ही पर ओदा मुंह बिल्कुल ही अजीबो गरीब है इंज लगदा जिवें बुड्ढा मगरमच्छ हुंदा है ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਵਾਂਗਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਵਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਿਹਨੇ ਤੇਰੇ ਝੂਠ ਬੋਲਣ ਦਾ ਸਬਕ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰਾ ਉਹ ਝੂਠ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹਰ ਗੱਲ ਸੱਚ ਕਰ ਵਹਾਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਭੈਣ ਲੱਭੇ ਨਾ ਲੱਭੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਭੇਗੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆ ਕੇ ਦਵਾਂ ਹੀਰੋਇਨ ਤੇ ਤੂੰ ਇਹ ਆਤਾ ਕਿੱਥੋਂ ਪਾ ਲਈਆਂ ਕਿੱਥੋਂ ਪਾ ਲਈਆਂ ਨੇ ਆਤਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਨੂੰ ਹੀਰ ਬੰਨਿਆ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਹੀਰ ਬੰਨਿਆ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਵਾਂ अर्शद मेरा अर्शद मर गया मर गया मेरा अर्शद हीरोइन कास्ट करके वेचन वाले हो रब करे ताडे पुत्र भी ऐसे तरह तड़प तड़प के मर जान ते ताडे घरां दे चिराग बुझा के अपने घरां च फानूस जलान वाले हो कदे उन्हां दे घरां च भी आके वेखो जिन्हां दे पुत्रां नूं तुसीं नशे दी टोली ते चढ़ा दित्ता है एक कारोबार करके उच्चे उच्चे महल बनान वाले हो कदी कबर दी दागर जमीन का मतलब भी सोचे जे मैं पाकिस्तान दिया बड़िया बड़िया कुर्सियां ते बैठ के हुक्म चलान वाले हो आके अपने पाक वतन दिया गलियां ते महले अनुवे को किस तरह बर्बाद हो गई ने इस हीरोइन ते बेगारत नशे वासे तिया फीक मगर लग पई ने पैणा दे घर बर्बाद हो गए ने ਭਰਾ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਰੋਕ ਕੇ ਪਾਗਲ ਹੋ
शुरू हो गई है। प्यू पुत्रा नू डक डक के कबर दे हरेरे च जा पहुंचे दे भावा पुत्रा दिया लाशा दे रो रो के अन्निया हो गई है ने अन्निया हो गई है ने वे साड़ी कुर्सी खतरे चोवे ते लखा आदमियों दा कट कर लें दे हो सड़का ते जलूस कढ़ा दें दे हो पहिया जाम हड़ताल करा दें दे हो ते हजारा बेगुनाह गोलियां नाल मर जांदे ने ते अपनी कौम नू बचाण लई चंद हीरोइन फरोशां नू दूली ते नहीं जान सकते क्यों नहीं जानते जे तुसी इस हीरोइन दे वादे होए तूफान नू ना रोकिया ते नशे दे तुए ना सारी कौम सड़ के सुआह हो जाएगी ते तेरे सोम च कोई राशिद मनास पैदा नहीं होएगा कोई अजीज पट्टी नहीं जमेगा ते कोई इमरान खान नहीं बनेगा इस सरजमीन ते हीरोइन फरोशा ते जमीर फरोशा नू देख के इंज लगदा है इंज लगदा हजरत कायदे आजम का पाकिस्तान नहीं हीरोइन फरोशा का पाकिस्तान है। हाँ, हीरोइन फरोशा का पाकिस्तान है। हीरोइन फरोशा का पाकिस्तान है। हीरोइन फरोशा का पाकिस्तान है। कट चल शाबाश बहुत अच्छा पैगाम सुन के भी कौम दी अखाना खुलिया क्यामत आए दिन रब भी खोलेगा थैंक यू परवेज साहब तू भी मर के सीन दे विच जान पा दी थैंक यू वेरी मच सर बेगा बेगा यस मैडम कम ऑन कम ऑन हट्टी छुट्टी छुट्टी लग ओ मेरा यार हीरा ओ यार बड़ा ही मुश्किल काम है तुहाडा कमाल सीन किया तुसी यार तुहाडे सीन च हकीकत दा रंग वेख के मेरी अखां विच अथरू आ गए यार वाकई हिरवर ने साडी कौम नू तबाहो बर्बाद कर दिता है यार असीं ते कोशिश करने आ कि सानू वेख के मुआशरा सुधर जाए पर तू दस इत्थे किवें आया ओ यार तेरे एक झूठ लई मैनू होरे किन्ने झूठ बोले पै रहे ने ओ हुण की होया ओ मेरा सेठ है ना हाँ ओ मां नू मिलन वास्ते घर आ रहा है ए मां मेनू नहीं मिल सकती ये मतलब तेरा ए मां मेनू ना ना मिली तो फिर तू समझ ले मेरी नौकरी गई अच्छा चल फिर गल करके देख लेने हां चल आ सदीक साहब जी बिस्मिल्लाह जी एक टिश्यू पेपर से दियो एक टिश्यू पेपर की जी पूरा डब्बा ही लवो थैंक यू सदीक साहब जी तुसी जरा बाहर तशरीफ ले जाओ मैं एक गल करनी ਉਸੀ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ ਕਰ ਲਓ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੁਬਈ ਦਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਜੇ ਫੜਦੇ ਅਰੇ ਹੁਣੇ ਤੇ ਸੈੱਟ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਆਈ ਹਾਂ ਖੈਰ ਹੈ ਨਾ ਮੈਡਮ ਜੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੱਲ ਕਰਦੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹਾਂ ਉਹ ਕੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਹੀਰਾ ਹੈ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹਦੀ ਮਰੀ ਹੋਈ ਮਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪਿਕਨਿਕ ਤੇ ਲੈ ਗਿਆ ਸਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਸੇਠ ਇਹਦੀ ਬਿਮਾਰ ਮਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਦੇ ਘਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਘਰ ਨਾ ਮਿਲੀ ਇਹਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਤੇ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਬਣ ਜਾਓ ਮਾਂ ਜੀ ਬਾਜੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨਾ ਬਣੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅੱਛਾ ਬਈ ਅਰ ਜੇ ਮੈਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਦੀ ਨੌਕਰੀ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂਗੀ ਬੇਟੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਸਮਝ ਬਾਜੀ जवान हो जाए बच्चा खाए पहलवान हो जाए जया गल है आप भी खा लिया कर अपनी जवानी ते रहम कर
बदतमीज आदमी, चल उस्ताद नूं धक्के मारन दे। बच जाओ कादमी, वड्डे स्पीकर जी दा मुंह है तेरा, कम इज कम पान तो खाओ। मां जी हुण ते तुहानू साडी सारी फैमिली ते घर दे बारे पता लग गया होवेगा। मैनू ते इंज लगदा जिवें मैं तलीमे बालगा च दाखला ले लिया। पुत्तर मैं फिल्मा च काम करनी आ, उत्थे बड़े बड़े सीन, बड़े बड़े डायलॉग बोलने पैंदे ने, ए ते गल ही कोई नहीं। छड कर छड कर, चुप चुप ई कर, फड़ ना। हाय हाय, जल्दी लाओ जल्दी लाओ। लाला जी मेरिया मुछा, अबे मेरिया मुछा, और भैन जी मेरिया मुछा, और लोग मेरिया मुछा, जो मैं तेनू पूछा। और मैं क्या हीरा साहब, तुसी मैनू पसूड़ी पा के आप शीशे लगे हो, इधर आ जरा। बाजी लग गई है, लग गई है। अस्सलाम वालेकुम सेठ साहब। वालेकुम अस्सलाम। आइए सेठ साहब। की हाल है? आइए सेठ साहब, वेलकम। एना नु मिलो, एने मेरे माँ जी। अस्सलाम वालेकुम भैन जी। वालेकुम सलाम प्रा जी। की हाल चाल है, ठीक ठाक हो ना? अल्लाह का शुक्र है। आओ बैठो ना। चलो बैठ जाओ। सेठ साहब, सेठ साहब, एने मेरे बाजी आशा। वालेकुम अस्सलाम, की हाल चाल है बेटा जी, ठीक ठाक हो ना? माशाल्लाह। आशा बाजी, सेठ साहब वास्ते कुछ खान पीन का बंदोबस्त करो। ठीक है वीरा। ना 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 ना, तकल्लुफ की कोई लोड़ नहीं। दरअसल जदों दा मनु अमारत दा अफरा होया है ना, तो अक्सर लोगों ने खान पीन तो बिल्कुल ही मना किया है। हाँ कोई फीकी चाह दा बंदोबस्त हो जाए तो कोई मजायका नहीं। क्या चाल आया? अच्छा जी। वैसे भैन जी, इस आइटम दे दौर दे विच अल्लाह ताला ने तुहानू औलाद बड़ी ठंडी दिती है, की गल है, फ्रिज च रख दे हो? बस पराजी, अल्लाह का करम है ते ओदी मेहरबानी। अल्लाह का करम होवे ते फिर ऐसा ही होंदा। वैसे पराजी जी, ए मेरा पुत्र हीरा ना, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਵੈਸੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦੂਜਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀਰੋ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਉਹ ਜੀ, ਉਹ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਗਿਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਵੈਸੇ ਭੈਣ ਜੀ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੀਰੋ ਤੇ ਹੀਰਾ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਬਿਲਕੁਲ ਫੋਟੋ ਸਟੇਟ ਕਾਪੀ ਹੈਗਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ, ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਮਾਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਫਰਕ ਕਿਵੇਂ ਆ ਸਕਦਾ? ਵੈਸੇ ਭੈਣ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਪਛਾਣਨ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਜੀ ਜੀ, ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ, ਭੁੱਖ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਦੁੱਧ ਮਾਂ ਜੀ ਹੀਰੋ ਨੂੰ ਪਿਆਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬੱਕਰੀ ਦਾ ਦੁੱਧ ਪੀਂਦੇ ਸੋ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਘੋੜੀ ਦਾ। ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੇਰਾ? ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ, ਪੋਟੀ ਉਹਨੂੰ ਆਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮਾਂ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲੈਂਦੇ ਸਨ। ਅੱਛਾ ਭੈਣ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਗੰਦ ਘੋਲ ਲਿਆ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਪਛਾਣਦੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੋ? ਹਾਏ ਹਾਏ, ਮੁੱਛਾਂ ਤੋਂ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਾ ਕਰ। अच्छा वैसे भैन जी, ये बच्चा मुछा समेत ही पैदा होया सी? नहीं नहीं सेठ साहब, हुण देखो ना, मेरे वालिद साहब साडे दोवां दी शनाख्त वास्ते पेंसिल नाल मेरे मुंह ते मुछा बना दिंदे सन, ताकि मां जी नूं दुध प्याण विच परेशानी ना होवे। अच्छा, ओह क्या सच्ची कहानी है। वैसे भैन जी, मैं इत्थे आके हशाश बशाश होया, यानी कि सारी मुलाकात एक यादगार रहेगी, मेरे सीने ठंडी ठार रहेगी, और कमाल दी गल ते ए वे कि अजनबीयत महसूस ही नहीं होई। ए ताडा अपना घर है भाई जान, जदों दिल करे तशरीफ ले आया करो। जी हां। अच्छा थैंक यू, बड़ी मेहरबानी। अच्छा बेटा जी, मुनु बार बुए तक छाटो, क्योंकि बुए तो बिल्ली बनी। आइए सेठ साहब। अच्छा खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। शुक्र है ए बला टल गई है। मेरी प्यारी माँ। की हो गया तेनू? मेरी सच्ची मुची दी माँ भी होंदी ते ओने एहो जिहा ड्रामा नहीं सी कर सकना। हुण देखो ना, तुसी पढ़े लिखे हो ते ओ ते कच्ची तो स्कूलों नस के आ गई सी। माँ जी, मेरा दिल पता की करदा? की दिल करदा? मेरा दिल करदा तुसी हमेशा ली साडे कोल रहो, तुसी मैनू अपने कोलों दूर ना समझो। हाँ माँ, हुण हीरा ते हो गया ओके, हुण मैं हीरो बनन दी तैयारी करन लग्या वा। ओ ए किस फकीर दी तस्वीर है? ओए ए फकीर नहीं, आशकां दा शहंशाह है। ए लला दिश किच ताजो तख्त नूं ठोकर मार के दीवाना हो गया। मैं क्या, ए पावरी कौन ने बड़ा तीर कमान फड़ के खलोते ने, एना की फलाउ नाल जंग कीती सी? जी नहीं, ए मिर्ज़ा है, एने आशकां नूं काफी जलील होण दा मौका दित्ता है। तो फिर ऐसी तस्वीर क्यों लाई है? अच्छे बुरे दी आराम नाल, अच्छे बुरे दी पहचान वास्ते
जिन्हों वारस शाह ने अपनी किताब की शक्ल च लिख के हीर की प्यार कहानी अमर कर दिता। काश तू रांझा हुंदा ते मैं हीर हुंदी, तू बेले च रुकती छावे बैठ के पंजली दी मिठिया ताना छेड़दा ते मैं तेरी वंजली दी तान सुन के दीवाना वर्तन लभदी। किथे ने हीरो अपने ऊंटां ते सजावा आ तेनू अपने ऊंटां ते सजावा। तू मेरे प्यार दा गीत बने, तू मेरे प्यार दा गीत बने, मैं हर दम तेनू गावा। दिल करदा है अज मैं वंजली बन जावा, दिल करदा है अज मैं वंजली बन जावा। तुम्हारे फूका प्यार दिया, तुम्हारे फूका प्यार दिया, मैं सोने आवाज दे जावा। दिल करदा है अज मैं वंजली बन जावा। दिल चों निकले लफ्ज प्यार दे, तू हसे ते खिड़पे देने सोने फुल बार दे। तेरे मुखड़े दे काले दिल चों निकले लफ्ज प्यार दे, तू हसे ते खिड़पे देने सोने फुल बार। तेरी पायल दी छन छन नल चलन सामा, तेरी पायल दी छन छन नल चलन सामा। तू मेरे प्यार दा गीत बने, मैं हर दम तेनू गावा। दिल करदा है अज मैं वंजली बन जावा। ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਦਿਲ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਤਸਵੀਰ ਸੀ ਤੇਰੀ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਰਾਂਝਣ ਮਾਹੀ ਬਣ ਗਈ ਹੀਰ ਮਤੇਰੀ। ਅਜ਼ਲਾਂ ਤੋਂ ਦਿਲ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਤਸਵੀਰ ਸੀ ਤੇਰੀ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਰਾਂਝਣ ਮਾਹੀ ਬਣ ਗਈ ਹੀਰ ਮਤੇਰੀ। दिल करता तेरे ले जोगी बन जावा, दिल करता तेरे ले जोगी बन जावा। तू मेरे
ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਗੀਤ ਬਣੇ ਮੈਂ ਹਰ ਦਮ ਤੈਨੂੰ ਗਾਵਾਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅੰਜਲੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅੰਜਲੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹਾਂ ਤੇ ਸਜਾਵਾਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅੰਜਲੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹਾਂ ਤੇ ਸਜਾਵਾਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਏ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅੰਜਲੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲਾਂ 'ਚ ਜੋ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਏ ਕਾਸ਼ ਉਹ ਹਕੀਕਤ ਬਣ ਜਾਏ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਤਸਵੀਰ ਏ ਤੂੰ ਰਾਂਝਾ ਏ ਤੈਨੂੰ ਹੀਰ ਬਣੀ ਹੋਈ ਆ ਤੂੰ ਬੰਝੇ ਦੀ ਮਿੱਠੀਆਂ ਤਾਨਾ ਛੇੜ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਗੀਤ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕਦੇ ਖਾਬ ਵੀ ਹਕੀਕਤ ਬਣੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਘਰ ਭੇਜ ਉਹ ਕਦੇ ਲਈ ਪਾਗਲ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਲਈ ਉਹ ਤੇਰਾ ਵਿੰਗਾ ਚਿੱਬਾ ਪਿਓ ਮੈਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇਗਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਵਿੰਗਾ ਚਿੱਬਾ ਓਏ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਰਾਂਝਾ ਵੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜਾਏ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਹੋਵੇਗਾ ਰਿੰਗਾ ਚ ਬਾਹਰ ਅਲੀ ਬੋਲ ਠੀਪੀਏ ਤੂੰ ਆਪ ਚੁੱਪ ਕਰ ਠੀਪਿਆ ਉਹ ਗੁੱਸਾ ਜਾਣ ਦੇ ਠੀਪੀਏ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਛੱਡ ਤੂੰ ਜਲਦੀ ਨਾ ਮਾਂ ਜੀ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜ ਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਮਨਾ ਲਾਂਗੀ ਆਹਾ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਪਰ ਮਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਕਲੀਫ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਾਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰੀ ਲਿਆਂਦੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੀ ਸਮਝਣੀ ਹੈ ਮਾਵਾਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਸਹਿਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਬੱਚੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆ ਕੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਮਨਾਉਣ ਤੇ ਕਿੱਡੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਤੂੰ ਹੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਆਇੰਦਾ ਜੇ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਲਿਆਂਦੀ ਹੋਈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਾਂਗੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੀ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਜੀ ਜਦੋਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਿਓ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਜੰਮਣ ਵਾਲੀ ਭੁੱਲ ਗਈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਬੁਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਦੀ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਜ਼ਹਿਰ ਵੀ ਪਿਆਓਗੇ ਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹੱਸ ਕੇ ਪੀ ਲਾਂਗੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠ ਜ਼ਹਿਰ ਪੀਣ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਦਿਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪਰ ਜਾਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਮਾਂ ਜੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਸਾਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਬੇਟੇ ਦੀ ਸਾਲਗਿਰਾ ਹੈ ਵੈਲਕਮ ਵੈਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਸਲਾਮ ਜੀ ਅੱਜ ਸਭ ਕਿਆ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਨਈ ਫਿਲਮ ਬਰਸਾਤ ਤੇ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਬਸ ਦੁਆ ਕਰੇ ਮੁਬਾਰਕ ਜੀ ਸਲੀਮ ਸਾਹਿਬ ਸਾਲਗਿਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ ਨਈ ਸਾਹਿਬ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਰ ਵੈਲਕਮ ਵੈਲਕਮ ਮੁਬਾਰਕ ਭਾਜੀ ਵੈਲਕਮ ਆਈ ਆਈ कम से कम पान तो खाइए गुली उड़ा के लिए अब जरूर खाइए इससे रौनक में और इजाफा होगा शुक्र है पाकिस्तान के सरमायादार लोग भी आए ਯਾਰ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਫੰਕਸ਼ਨ 'ਚ ਆ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮਾਣ ਰੱਖ ਲਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਗਰੀਬ ਗੁਰਬਾ ਦਾ ਮਾਣ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਤੇਰਾ ਮਾਣ ਰੱਖਿਆ ਕੱਲ੍ਹ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ ਉਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੈਲੇ ਕੁਚੈਲੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇਰੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੋਈ ਐਸੀ ਵੈਸੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਦੇਈ ਤੇ ਪਿੰਡੋਂ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਹੈ ਕਮ ਕਮ ਪਾਣ ਤਾਂ ਗਾਈਏ ਬੁਨੇ ਲਾਲ ਜੀਏ ਹੈਲੋ ਮੈਡਮ ਹੈਲੋ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਆਪਕੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਆਪਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਪਲੀਜ਼ थैंक यू अस्सलाम वालेकुम सलाम आशुतोष मालिक अल्लाह का करम है आप सुनाए मुबारक हो आपको चलें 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 पत्थर पान वेचन दे याओ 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 ये बेटे क्या हाल है कुछ चाहिए तो नहीं आपको ओके ओके जी मास्टर जी क्या हाल है शुक्रिया जी दो लेके ऐसे चार मिल गई थैंक यू ਮੌਜੂਦ ਖਵਾਤੀਨੋ ਹਜ਼ਰਾਤ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਨ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤੋਂ ਕਾ ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਟਾਈਮ ਨਿਕਾਲ ਕਰ ਮੇਰੀ ਦਾਵਤ ਮੇਂ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀ ਲੇਕਿਨ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਕੇ ਚੰਦ ਦੋਸਤੋਂ ਪੇ
مجھے بہت افسوس ہے. جو پیغام کو وصول کر لیتے ہیں لیکن کسی دوست کی خوشی غمی میں آنے سے گریز کرتے ہیں. خیر میں ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اس خوشی کے موقع پر ایک شعر یاد آیا. آپ اپنی ہی اداؤں پہ ذرا غور کریں, آپ اپنی ہی اداؤں پہ ذرا غور کریں, ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. خواتین و حضرات, آج ہمارے اس سالگرہ کے پروگرام میں پاکستان کی مشہور فلم آرٹسٹ نغمہ بیگم تشریف رکھتی ہیں. میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ مائک پر آ کر اپنے پرستاروں کو اپنے خیالات سے نوازیں. تھینک یو. میں اپنے سب پرستاروں کو سلام عرض کرتی ہوں. آج بچے کی سالگرہ پر آئی ہوں تو باتیں بھی بچوں کی ہوں گی. جس بچے کی سالگرہ پہ آئی ہوں خدا اسے لمبی زندگی دے اور دنیا کی ہر خوشی سے نوازے. مگر اس کے ساتھ ساتھ اپنے وطن کی بڑھتی ہوئی آبادی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ عرض کروں گی کہ بچے پیدا کریں مگر اتنے جو قوم اور ملک کے لیے رحمت ہو, رحمت نہ ہو. کیونکہ آبادی حد سے بڑھانا عقل مندی نہیں بے وقوفی ہے. دوسروں کا حق مارنا بچوں کو بیکار اور بے بس بنانا ہے. اور عورت کو عورت سمجھے, بچے پیدا کرنے والی مشین نہیں. عورت کا احترام کریں کیونکہ عورت قابل احترام ہستی ہے. عورت ماں ہے, عورت بہن ہے, عورت بیٹی ہے. اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مساوات محمدی کے مطابق عورت مرد کی نائب ہے. اسے پاؤں کی جوتی نہ سمجھا جائے. شکریہ. اب آپ کے سامنے وہ فنکار آئیں گے جو پاکستان کا سرمایہ ہیں, جنہوں نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے. اپنا قیمتی ٹائم نکال کر آپ کے سامنے تشریف لا رہے ہیں. بیٹا جب کام پہ آؤ تو گھر سے پانی پی کے آؤ. جو لوگ شراب پیتے ہیں ان کی زندگی کمال ہوتی ہے, جو لوگ شراب پیتے زندگی کمال ہوتی ہے. وہ گٹروں میں گرتے پھرتے ہیں اور بیوی گھر پہ روتی ہے. تم بیٹھو میں چپ کرا کے آتا ہوں. چنی کیسری کے گوٹے دیا تھاریاں, چنی کیسری کے گوٹے دیا تھاریاں. کچھ بندے نے بندے نے کچھ بندے نے کچھ بندے نے بندے نے کچھ بندے نے کچھ بندے نے بندے نے کچھ بندے نے کچھ بندے نے کچھ نے بماریاں. چنی کیسری کے Thank you.
फैला के गुसल खाने माफी जगा बाला खाने में और रो रो कर पीने सदा एक दिन गया मजनू लैला के बाला खाने में और रो कर दी सदा क्या नहीं उचिया मैला वाली लैला पाने घर फकीरा नू आलू ले लो गोभी ले लो भिंडी ले लो सलाम जो ले लो ए मेरे अल्लाह वेला होके तेनू तो ले ला और लैला बालकोनी में आई किथे आई अबे बालकोनी में अबे चलान दे लैला बालकोनी में आई और लेकर अंगड़ाई कहने लगी क्या तेरे मिलने नो आए कन्ने जा कर के तेरे मिलने नो आए कन्ने जा कर के आ दिन नग लगे बांदर नचान लगते हो अरे भाई लोग तो क्या क्या चीजें नचा देते हैं मैं तो फिर बंदर नचा रहा हूँ भाई छोटी चड़ी झूलते छोटी चड़ी झूलते होता छल्ले हिनक हिनक के चले मिलता पावे चल चलिए दुनिया भी उसे नुकरे में बेईमानी और साहब को खबर नहीं पुरानी की तुगयानी और साहब को खबर नहीं लोग नौकरी के लिए रोते और साहब को खबर नहीं
बच्चे भूखे सोते हैं और सांप को खबर नहीं। यहाँ आगे का क्या भाव है और सांप को खबर नहीं। अब डूबने वाली नाव है, सांप को खबर नहीं। पुलिस वाले क्या क्या करते हैं और सांप को खबर नहीं। सब कुर्सी के लिए लड़ते हैं और सांप को खबर नहीं। और मेरी वारी मर गए सारे। ओ मत्ता कुर्सी ने सब दिया मारिया, चुन्नी केसरी से कोटी मारिया, चुन्नी केसरी से कोटे दिया तारियां, भाई चुन्नी केसरी से कोटे दिया तारियां, चुन्नी केसरी से कोटे दिया तारियां। हेलो हेलो, माशाल्लाह तुसी तकरीर बहुत अच्छी कर दे हो। शुक्रिया, पर मैं तानू पछाणिया नहीं। मैं नहीं पछाणे, मेरा नाम सेठ अब्दुल रशीद है। तोड़ा जड़ा पुत्र है ना हीरा, वो मेरे को दफ्तर की अकाउंटेंट है। तो तोड़ा जड़ा दूसरा पुत्र है ना, वो मेरी बेटी नु गाना खांदा। ओहो सेठ साहब, तानू गलती लगी है, वो बच्चे मेरे नहीं, मेरी भैन दे ने। ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਦੇ ਬੱਚੇ? ਕਮਾਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਭੈਣ ਚ ਜ਼ਰਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਚ ਦੋ ਜੁੜਵਾਂ ਬੱਚੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹੀਰੇ ਤੇ ਹੀਰੋ ਦੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਜੁੜਵਾਂ ਭੈਣ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਕਮਾਲ ਹੈ, ਅਜੀਬ ਹੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਸਟੋਰੀ ਕੀ ਹੋਣੀ ਹੈ? ਯਾ ਸੇਠ ਰਸ਼ੀਦ, जो कुछ कर रहा वा अपने वास्ते नहीं, तुहाडे वास्ते कर रहा वा। तुहानू मेरी कसम है, जदों तक तुहाडा सारा दाज पूरा नहीं हो जांदा, तुसी इन्हां पैसों विचों मेरे लिए कुछ नहीं खरीदोगे। हाले ते तेरे खेडन दे दिन, ते नाले मैं तेनू दुखां च पा के अपनी कोई खुशी नहीं खरीद सकती, ते नाले मैं तेरी छोटी नहीं वड्डी भैण आ। गैरतमंद भरा ते जमदे जवान होंदे ने, हुण मैं तुहाडा भरा ही नहीं तुहाडा प्यो भी आ। तुहाडा हर फर्ज पूरा करन तो बाद अपनी खुशियां खरीदांगा। ओए इस वेले कौन आ गया? जरूर मामा जी होणगे। इक ते मामा जी दा घर दिल नहीं लगदा, एवें सानू बरल पाया है। ਦਰਦਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਸੇਠਾ ਕੋ ਡੈਣ ਦਾ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਸਰ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਮਿਲ ਹੀ ਆਵਾਂ। ਆਹ ਤੇ ਗੱਲ ਹੀ ਅੰਦਰ ਆਈਏ। ਵੈਦੀ ਸੰਗਲੀ ਕਿੰਨੇ ਖੋਲ ਦਿੱਤੀ ਕੀ ਵਾਲੇ ਬੇਟਾ ਨੀਲਕੰਠ? ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਸਾਹਿਬ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਕਿੱਥੇ? ਮਾਂ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਜੀ? ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਤੇ ਮਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ठुमका फरियाद क्यों कर रहे हैं? इस तरह फिर तेरी मां भी गांधी फिरेगी, पुत्र हटाते नहीं बिकते क्यों लभदी फिरे। याद आया, मैं उन साल तो होके आ रहा है, तुहाडी जुड़वां भैण नाल मुलाकात होई है। मैं उन्हें वेखे ते मैं टकरा ही गया, तुहाडे ते उहदे च फर्क ही कोई नहीं। बड़ा फर्क है भाई जान, 6-7 मील का फर्क है भाई जान। वो अमीर है ते मैं गरीब,
दिल्ली तोड़ के रखता जे भैन जी, और तुसी कित्थे गरीब, तुहाडे दो हीरे मार के पुत्र जो जवान ने। अल्लाह इन्हां नूं जिंदगी देवे। हाँ जिंदगी तो याद आया, तुहाडा हीरा पुत्र कित्थे वे? अज जुमेरात है ना। की ओह मंगणगे? नहीं भाई जान। हाँ जी ओह दाता साहब सलाम करन गया है। अच्छा ओ हो हो हो। लो जी माँ जी तुसी शेर साहब नाल गल करो, ते मैं शेर साहब लई चौंक चो ठंडा दुआना लियाना। दुआना ना मिले ते अखरोट ही चुक लिया। तो छेती आई एना ने जाना भी है फिर। ठीक कहंदे ते मैं हुणी चला जाना। नहीं भाईजान बैठो ना, तू इंज कर तू आना ते भाईजान बाद च वी खा लेणगे, तू इना लई छेती ना चाह बना लिया। अच्छा जी कोई तकलीफ नहीं, मैं फुल हो के आया सालगिरह तो। हीरा पुत्र इसले तक आ जांदा हुंदा, पता नहीं लेट क्यों हो गया। अस्सलाम वालेकुम सेठ साहब। वालेकुम अस्सलाम सेठ साहब, दोबारा खाओ अल्लाह शफा देगा। सुभान अल्लाह माशाल्लाह, नूर दिया बूंदा बरस रहा। भैन जी तुहाड़ा पुत्र तो बड़ा ही पहुंचा है, हुण मैं चलना। बैठो ना भाईजान, हीरो भी आंदा ही होना है। भैन जी जब हीरे नु वेख लिया ते हीरो नु की करना है, मैं कोई फिल्म सहन कर दी। बे मैं ते ड्रामा हैगी सा, पर तू मेरे नाल वड्डा ड्रामा निकले। पर मां ऐ ते दस तू इस वेले इत्थे किवें? पुत्र मैं 20 सालों तो फिल्मा च काम कर रही हां ते इना दौलतमंदा नु चंगी तरह जाननी हां। एक किसे दे पर्दे नु पर्दा नहीं रहन देंदे। जदों मैं इनू सालगिरह च वेख्या, इनू मिली, इहदे नाल गल्लां कीतियां ते मैनू आइडिया हो गया सी कि इह बंदा इत्थे जरूर आएगा। मां मेरी अकलमंद मां, मेरी रीकंडीशनड मां। पर आवे लैला माय स्वीट हार्ट, मैं ते तेनू गान दा सबक पढ़ाने वास्ते आया सी, पर तू मैनू प्यार दा ओह सबक पढ़ा दिता है जिन्हों मैं मर के भी नहीं भूल सकता। मैं सोचना वा जे तेरे प्यो नू साडे इस प्यार दे बारे च पता लग गया ते क्यामत आ जाएगी। हायो रब्बा, ऐसे वास्ते मैं तेनू कहनी हां कयामत आने तो पहले अपनी मां नू साडे घर भेज। गल सुन बैठ, देख मां तेरे ते मेरे प्यार दी ओ बुनियाद रखेगी कि कोई भी इस बुनियाद नू नहीं टाल सकेगा। और मां नू शूटिंग तो फुर्सत मिले ते भेजा। की मतलब तेरी मां शूटिंग कर दिए? नहीं नहीं नहीं, मेरा मतलब है गरीबा दी जिंदगी शूटिंग को बहुत ज्यादा औखी होंदी है। हीरो एक गल कर। ओ की? मैनू तेरी खातिर गरीब ही होना पवे ना ते मैं तेरे बच्चे नी मां जरूर बनांगी। ओ ज्यादा जज्बाती हो गई है सिपिए। हाय अल्लाह, सारी दुनिया दो दो होगी, मेरा दम इकल्ला। हाय अल्लाह हीरा। जी हां डोंट वरी, मैं कल ही 50 लाख रुपए भिजवा देना, रसीद दे देना। लखां दे कारोबार करा वालिया की तेरी कख ना मुल तुल गई। की कह रही? ठीक कह रही हां। कहनी सुना तीन वेडी आजादी ना दे वे ती तेरे ड्रामे करती करती सीरियस हो गई। सीरियस हो गई? हां मैं सच कह रही हां, वे उस गाना खान वाले ने ओनु प्यार दा और सबक पढ़ा दिता जिनु पढ़ के पावे थानो भूल जाए पर ओनु नहीं भूल सकदी। उस कमजोरफ दी ए जुरत? ए जुरत ओनु तू दिती है, वे ना ओनु घर च वड़ दो ते ना ए मौका आंदा कि बेखबरिया तियां दुख ते मावा समझ सकदियां ने। ਇਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਫੁੱਲ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਗਰਮ ਹਵਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਮੁਰਝਾ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਸ ਬਦਬਖਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗਾ। ਪਿਆਰ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਨਸੀਬੋਂ ਸੇ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਸੇ ਨਹੀਂ। ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਕਮਜ਼ੋਰ, ਮੈਂ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਡੈਡੀ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਡੈਡੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਪਾਲਿਆ ਹੈ। ऐसी दी ते मेरे लाड प्यार दा, पर इदे विच तेरा कोई कसूर नहीं, मेरा कसूर है। मैं अपनी सच्ची भैन दियां गल्लां नूं झूठ समझदा रहा। पर मेरी गल तां सुनो। मैं कुछ नहीं सुनना चाहुंदा, अज तो बाद ओह कमीना इस घर नहीं बड़ेगा, नहीं बड़ेगा। न्याजी स्पीकिंग। यस सर। जी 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 ओके सर, थानू इंतजार नहीं करना पवेगा, हीरा जिसमें ले आंदा मैं तुहाडे को भेज देना। जी जे
सेठ साहब तुसी मैनू याद किया है? हाँ इसलिए याद किया कि तेरे भरा ने मेरे इज्जत नू हाथ पाने की कोशिश की है, मेरे सिर की टोपी नू उछालने की कोशिश की है, मेरी गरीब परवरी का नजायज फायदा चुका है। सर पर एदे विच मेरा की कसूर है? तेरा ही तो कसूर है, जे तू शरीफ ना होना तो मैं उस बदमाश को कदे अपने घर ना वाड़दा। सर तुसी हुक्म करो, मैं उस गुस्ताख नू तुहाडे कोल लैके आना, जे उहदा जुर्म नाकाबले माफी है तेनू मेरे सामने गोली मार देना। और मैं उस कमीने की शक्ल नहीं वेखना चाहता, जड़ा ख्वाब उन्हें वेख्या है वो ख्वाब उहदा ख्वाब भी पूरा नहीं हो सकता। जे मैनू तेरी शराफत दा पास ना होंदा तो हुण तक तेरा भरा तेनू जिंदा ना नजर आता। सेठ साहब तुसी हुक्म करो, मैं अपने भरा दे गुनाहां दी तलाफी किवें कर सकना वा? सिर हाजिर है, ला दियो उफ नहीं करांगा। इस गल का फैसला मैं तेरी मां नू मिलन तो बात करांगा। सलामकुम जी। वालेकुम। मेरा नाम लैला है, मैं सेठ अब्दुल रशीद की बेटी हाँ। मैं आशा हीरे की भैन। आशा आओ बैठो तशरीफ रखो। जी मैं जरा जल्दी चाह। हीरो कितने वे? वो तो घर नहीं। नहीं है? अच्छा तुम मेरी कागज पेंसिल लिया दो। अच्छा हेलो शुक्रिया। पढ़ना नहीं। अच्छा खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। चलिए पुनिया लाल कीजिए, इसे ब्यूटी में इजाफा होता है। बेटा जी मेरे को खुले पैसे नहीं। केड़े काफर ने तुहाडे कोलो पैसे मंगे ने? की मतलब? मतलब छला दे जा निशानी तेरी मेहरबानी। कम से कम बंद करिए। मैनू तो इंज सुट गई जी, मैं खोटी चवानी होना वा। ओ की होया तेनू? मेहरबानी यार तू अमीर आदमी लगना, मैनू ओ ला दे। की मतलब? कम से कम पान तो खाइए बुलिया लाल कीजिए। छड यार अज ते मैं चाणा खा के आया वा, जे बुलिया लाल करन दा मौका आया ते तेरा पान जरूर खावांगा। तू भी कुछ खाया पिया कर, तेरा कद वधे वाटर कूलर। खाते हैं लगता ही नहीं। कम से कम पान तो खाइए और बुलिया लाल कीजिए। लैला आई सी? जी हाँ आई सी, बड़ी सोनी है। वो हमेशा ले सानू नहीं मिल सकती। अद्धी मिल गई है ते अद्धी बाकी है। अच्छा ऐ ते दस वो किवें आई सी? मेरे सामने तो लत्ता ते आई सी ते नाले हीरो दे नाले रुका दे गई है। लिया सुनने देना। हाँ हाँ जनाब किसी का रुका पढ़ना बुरी गल है, ते नाले रुका मैं हीरो नू दांगी। लो जनाब ऐ फड़ हीरे नू ते लिया हीरो दे खत। मैं तो लेट हो गया वहां। लैला कमाल है। नाराज क्यों नहीं है? मेरी गल तो सुन, मैंने अपने भरा को पता लग गया है कि तेरे डैडी ने उसकी बड़ी बेइज्जती की है, ते उन्हें करा के मैनू बड़ा जलील किया है। समझ नहीं आती डैडी साढ़े प्यार के रस्ते दीवार क्यों बन गए ने? मैंने अपने भरा की गलों तो पता लग गया है कि तेरा डैडी मैनू नहीं हीरे नू पसंद करता है। की मतलब? मैं ठीक कह रहा वा, जे तू मैनू जिंदा वेखना चाहनी है तो मैनू भुल जा, नाले मेरे तो फर्क की है सिर्फ मुछा दा। मैं मर तो सकनी हाँ पर ए नहीं हो सकता। और तो तस्वीरें
जिहड़ी एक बारी जिस प्रेमी सज है उन अपने नसीब समझती है। पर तेरा डैडी मैनू कभी कबूल नहीं करेगा। पर मैं मर के भी तेरा दामन नहीं छड़ांगी। जी दामन पार ते सकता है पर तेरे डैडी ने कबूल नहीं हो सकता। पर मैं तेरे पसंद करनी है हीरो। तू तो मैनू पसंद करनी है पर तेरा डैडी मैनू पसंद नहीं करता। वो किसी और नू पसंद करता है। बहन जी जे लैला दी मां जिंदा होंदी ना तो मैं लैला दी मां कोलो लैला दी परेशानी दा हल पूछ लैंदा। भाईजान अपनी इज्जत बचाने दा इक्को ही हल है, छेती ना चंगा जिहा मुंडा वेखो ते इहदी शादी कर दिओ। मुंडे नू तो मैं वेख्या है पर पहले उहदी मां नू मिल लवां फिर तेरे नाल गल करांगा। भाईजन इंतजार किस गल दा पे कर दियो, छेती नाल गल पक्की कर दियो। ठीक है मैं आज जी उदी मां नाल गल कर लेना। वीरा ऐ की कीता ई जे नहीं लेना ते वापस कर आना वा। नहीं नहीं मेरा ऐ मतलब नहीं सी। ओ मेरा दिल कीता सी अपनी भैणा दे फल फ्रूट लै जावां। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बेटा जी? भैन जी तुसी राजी हो? अल्लाह दा शुक्र। शीदे तू? ओए मजीदे तू? ओ तू इत्थे किस तरह? ओ तू इत्थे किस तरह? मेरी भैन दा घर है। ओए ते मेरी भी भैन दा घर है। ओ फिर जफियां पा। ओ जफियां पा लो नादी के गुंगाले। ओ बैठन ना तो। ओ बैठ यार बैठ, तेरा अपना घर है। चल बैठ गए। बड़ी देर बाद मुलाकात हुई है। ओ यार जिंदगी होवे ते जिंदगी दे किसे ना किसे मोड़ ते मुलाकात हो ही जांदी है। की जमाना सी केड़ा जड़ा कठे को कॉलेज च पढ़दे था हर आन वाला वक्त जान वाले वक्त तो बदतर है। बिल्कुल ठीक कह रहे हो भाईजान। भैणा एडिया सोहनिया गल्लां इस मुंह चो
قیامت دی نشانی نہیں چلو اے تے ہویا تسی اے دسو ایتھے تشریف کس طرح لے آئے ہو جس طرح ہر بیٹی والا پتر والے دے گھر سوالی بن کے آندا بھائی جان ایہو جیاں گلاں کر کے شرمندہ نہ کریا کرو اے تہاڈا اپنا گھر اے تسی حکم کرو اسی تہاڈے کس کام آ سکنے ہاں بھائی جی دراصل گل اے ہی اے کہ تسی اپنے پتر ہیرے نو میرا پتر بنا دے سیٹ صاحب ਸਾਡੀ ਧੀ ਮੂੰਹ 'ਚ ਸੋਨੇ ਦਾ ਚਮਚ ਲੈ ਕੇ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਗਰੀਬੀ ਦਾ ਸੇਕ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲੈਗੀ ਆਏ ਹਾਏ ਕੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਊ ਉਹ ਤੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਾਂ ਤੇ ਕਰ ਤੇਰਾ ਘਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਵੀਰਾ ਕਿ ਤੇਰੀ ਇਹ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹੀਰਾ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਆਹ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤਈ ਕਿ ਬੇਟੀ ਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਮਾਣ ਰੱਖ ਲਿਆ ਯਾਰ ਐਨੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਨਾ ਕਰ ਤੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਉਹ ਕਦੇ ਕਦੇ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਓਏ ਹੱਥ ਛੁੱਟਾ ਤੂੰ ਆਰਡਰ ਲਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਕਹੇਗਾ ਬਰਾਤ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਵਾਂਗੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਆਗਾਹ ਕਰਾਂ ਮੇਰੀ ਪਸੰਦ ਹੀਰਾ ਨਹੀਂ ਹੀਰੋ ਹੈ ਲੈਲਾ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਆਪਣੇ ਡੈਡੀ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਬੋਲ ਮਾਪੇ ਧੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਗਲਤ ਫੈਸਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਫੁੱਫੀ ਜਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਨੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਡੈਡੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਹੀਰੋ ਅੱਛਾ ਲੜਕਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਪਰ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਜਿਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਗਲਤ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਸਕਨੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਨਾ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਪਿਓ ਤੋਂ ਜ਼ਾਲਮ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਤੰਗ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ ਧੀ ਤੋਂ ਬਾਗੀ ਬਣ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਹੀਰੇ ਦੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਬਾਨ ਕਰ ਆਇਆ ਪਰ ਮੈਂ ਹੀਰੋ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਜਿਉਂਦੇ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਕਰ ਛੱਡ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇਵਾਂਗਾ ਮੈਂ ਹੱਸ ਕੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੀ ਵੀਰਾ ਇਸ ਅੱਗ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਬੁਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਜੇ ਧੀ ਕੋਲੋਂ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਹਾਂ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ ਰਾਂਗੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਘੈਂਟੀ ਦੀ ਪੁੱਛ ਲੈ ਕਿੰਨੇ ਪੈਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਲੈਲਾ ਤੂੰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਛੱਡ ਆਈ ਹਾਂ ਸਿਰ ਦਾ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਦੌਲਤ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਤੇ ਹਰ ਗੱਲ ਆਪਣੀ ਮਨਵਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ ਇਹ ਤੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਛੇ ਬੁਰੇ ਦੀ ਕੋਈ ਪਹਿਚਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੇ ਆ ਕੇ ਡਾਕਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਡਾਕਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗੀ ਹੌਲੀ ਬੋਲ ਹੌਲੀ ਬੋਲ ਘੈਂਟੀ ਹੋ ਜਾਈਏ ਜੇ ਉਹਨੇ ਸੁਣ ਲਿੱਤਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੇਗਾ ਮੈਂ ਪਰਲ ਕੰਟੀਨੈਂਟਲ ਚ ਕਮਰਾ ਲੈ ਕੇ ਕੱਲ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਾਂਗੀ ਜੇ ਤੂੰ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਕਰਕੇ ਕੱਲ ਤੱਕ ਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਸਮਝ ਲੈ ਇਹ ਜ਼ਹਿਰ ਕਰਕੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂਗੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਵਾਂਗੀ ਨਹੀਂ ਰਵਾਂਗੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰਵਾਂਗੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗਾ ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬਾਗੀ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਹੀ ਰੋ ਉਹ ਤੇ ਰਾਦਾ ਘਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਤਜਰਬਾ ਕਦੀ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਹੀ ਲੈ ਗਿਆ ਲੈਲਾ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਲੈਲਾ ਰਾਤ ਦੀ ਕਰੂ ਗਾਇਬੇ ਮੈਂ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਉਹਦੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਥਾਣੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰ ਦੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਮਿਲੇ ਉਹਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿਓ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਮੌਕਾ ਤੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਲਿਆਵਾਂਗਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਦੀ ਮਾਫੀ ਦੀ ਦਰਖਾਸਤ ਲੈ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਆਈ ਉਹਨੇ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਸੇਠ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਦੀ ਅਖੀਰ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀਰਾ ਮੈਂ ਸੁਣੀਆਂ ਕਿਸੇ ਬਾਬਲ ਦੀ ਹਾਲਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਇਸ ਝੂਠ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੁਕਾ ਦੇ ਉਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇਰਾ ਇੱਕ ਝੂਠ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਈ ਅਜ਼ਾਬ ਬਣ ਜਾਵੇ ਤੂੰ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਲੜਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰ ਜਾਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੌਣ ਆ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਬਣਾਏ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਤੇਰਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਮਜਾਜੀ ਖੁਦਾ ਵਾਂ ਪਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਾਂਗੀ
नहीं मनांगी, बल्कि कभी भी नहीं मनांगी। और तेरा प्यो मैं मनता, तू कि नहीं मनेगी चिपकड़ भी है। मैं अपनी मर्जी की मालिक हूं, अंडरस्टैंड? साइकिल स्टैंड, मेरा नाम भी हीरा है। मैं तेन चंगी तरह तो के चट के मर से सकनी हूं, पर तेन शादी कभी नहीं कर सकती। मैं भी तेन जिंदा वेखना चाहना वा, मुर्दा नहीं। जे इन्ना ही मरन का शौक है तो लै फिर चट। तेरे जेनू तो शर्म में डुबके मर ही जाना चाहिए। वे भरा तो भरावान ने चाना कुर्बान कर देंगे ने, पर एक तू है जेड़ा अपने भरा दे प्यार दे रस्ते की दीवार बन गया। तेरे डैडी हॉर्स का मैनू हुक्म है ते मैं उहदा गुलाम हाँ। वट हॉर्स? मैं डैडी भी गुलाम नहीं। जे मैनू हीरो ना ना मिलिया ते मैं टकरा मर मर के मर जावांगी, मर जावांगी। ओए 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 बंदे दी पुत्र बन, घोड़े दिए पुत्रे क्यों अपने सिर नाल किला पे ठोकनी है? और मैं तो तेरे प्यार दे इम्तिहान लै रहा था। मैं इन्ना जालम नहीं जिन्ना तू मैनू समझनी है। हाँ मैं तेनू तेरे हीरो नाल मिलावा। कितने नहीं हीरो? और छड़ दे टूट जाएगा मेरी जेब विच। और मेरा मतलब है तेरे प्यो दी दलतिया तो बचन वास्ते अपने यार को लुकिया होया है। कितने ज्यादा यार?
हीरा जी हूं की लैन आयो? अज मैं हीरो नू लैन आया वा। हीरो हाजिर? अपने यार हीरो नू नहीं, एना दे हीरो नू लैन आया वा। है कौन? है ने मिस लैला, ते मेरे सेठ साहब दी धी है, ते तेरे यार हीरो दा प्यार है। ए तेरे यार वास्ते अपने मां प्यो नू छड आई है यार, एनू ए हीरो नाल मिला दे। फिर ते साडी भाभी होई ना, हुणे मिला दिंदे। माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत। किथे दे हीरो? भाभी जी दी परेशान होने वाली लोड़ कोई नहीं, हीरो साढ़े कोल है। हीरा जी मेरिया मुछा मैनू वापस कर दियो। हीरो बन जाओ ते साड़ी भाभी नू ना तड़पाओ। मैं तेरे नाल कलाम नहीं करना चाहती, पर मेरा कसूर इस तो वड्डा होर की कसूर हो सकता है कि तू एक तीनों प्यो कोल बागी कीता है। मेरी मजबूरी तो सुन। एक तो दो होने दी की मजबूरी थी? तेरे जरा जे झूठ ने मेरे सारे खानदान की जिंदगी अंधा बना दी है। मैं रब की कसम खा के कहना वा, ये मासूम बिल्कुल बेकसूर है। मैं तुहाडे डैडी नाल झूठ बोलिया, तेनू वह झूठ छुपाण वास्ते कई झूठ बोलने पे। मेरे इन्हें जुड़े हुए हत्थां दे वास्ते इनू माफ कर दियो। ठीक है, तुहाडे कहने ते मैं तेनू माफ कर देंगी, पर मेरे डैडी कोलों मैनू कौन माफी दुआएगा? तुहाडे वास्ते मैं तैयार तुहाडे डैडी दे पैरी पै जांगे। मैं भी उन्हां दे पैरी पै जांगा, भावे मैनू दलतियां मारन जी। भाई जान चुप कर। हार्ट अटैक कोई बीमारी नहीं, जो तेरे वर्गे बंदे बहुता थका देंगे ने तो थक के रुक जाता है, तो बंदा वक्त तो पहले फारग हो जाता है। और यार सानू हाले तेरी बड़ी लोड़ है। मैनू जिंदगी तो ज्यादा इज्जत की जरूरत है। ऐडा जिक्र ना कर भरा, कुछ नहीं होता तेरी इज्जत में। मेरा पुत्र हीरा इज्जत का मुहाफिज है, डाकू नहीं। इंशाल्लाह और दुनिया की हर दीवार टा के साढ़े तक जरूर पहुंचेगा। गलतियां करना ते वड्डियां दा काम है इन्हां नूं माफ कर देना। इन्हां नूं माफ कर दे वीरा, अपनी भैन दे सदके माफ कर दे। फिर एक शर्त है, तेनू हीरे नाल शादी करनी पैगी। जेडी मैंने तुहाडी हर शर्त मंजूर है। तो फिर हीरा सेठ साहब कोलो क्यों दूर है? जे धीआं नूं तेरे वर्गे शौहर मिल जाण फिर धीआं नूं कोई दुख नहीं हो सकता। सेठ साहब ओए मैं तेरे सदके गोली मार देगा।
साहब मैनू माफ कर दिया सेठ साहब, उसे एक चोट ने मेरी जिंदगी अजाब बना दी है जिसे सजा मैं अज तक भुगत रहा वा। वो एक चूठ में अपनी खुशी ले नहीं मजबूरी ले बोलिया सी, जे मैं उस दिन थोड़े नाल चूठ ना बोलता तो तुसा मैंने नौकरी तो कर देना सी, मेरी भैन का दाज दूरा रह जाना सी, ऐसी डोली भी नहीं सी उठ सकनी, मेरी बेकारी ने मेरी भैन के सिर में चिट्टे वाल लियाड़े सन, मैं जिंद जाने अपनी भैन के सिर में चिट्टे वाल नहीं जा वेख सकता, सेठ साहब नहीं जा वेख सकता, मेरे भैन के सुख मेरी जिंदगी है, तेरे दुख मेरी मां, मैं अपने घर लिए एक झूठ बोल के तुम्हारे वर्गे जीव आदमी ने दुख पहुंचाया, मैं मैंने माफ कर दिया सेठ साहब, मैंने माफ कर दिया, मैंने माफ कर दिया सेठ साहब, मैं तुम्हारी धीं वर्गी हाँ, अपनी धी के सदके इस बेगुनाह माफ कर दो, मैं तुम्हारा एहसान जिंदगी भर नहीं भूलांगी, और एक झूठ भी इस मासूम ने मेरे कहन से बोलिया सी, पीवा वर्गे सेठ के अगे हाथ जोड़ के दरख्वास्त करांगा इनू माफ कर दो, यहो जहा नहीं सी जो जहा इनू पढ़ना पै गया सी, जी तुसी अपने हीरे नू माफ कर दो, साडा हीरा सच सी ते मेरा हीरो झूठ सी, असी तो उन्हें रल के उस झूठ नू हमेशा हमेशा लई खत्म कर दिता है, सेठ साहब माफ कर दो, सेठ साहब चेदी माफ कर दो, सेठ साहब ओ मेरे यारा, सेठ साहब चेदी कोई इन्ने हाथ जुड़े होण ते रुसया खुदा भी मन जांदा है, मैं कुत्ता कौन हां, जाओ बरात लेके आओ, भाजी हुण देखो मैनू एक झूठ छुपाने वास्ते किन्ने झूठ बोलने पए ने, मैनू उम्मीद है तुसी कदी झूठ नहीं बोलोगे, नहीं बोलेगा, कम से कम पान तो खाइए, इस खुशी के मौके पर बुनिया लाल कीजिए, चुप करो सांची पत्ते, चुप मामे के पत्ते, ऐना जो एक मैनू ला दे, और चुप करो लाची सपारी चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, चांदनी चांद से होती है सितारों से नहीं, मोहब्बत एक से होती है हजारों